गाइस कल का ब्लॉग थोड़ा छोटा था और मैं जानता हूँ इतनी उसमें कुछ खास नहीं था, पर कल शाम को एक ऐसी खबर आई जिसके बाद ब्लॉग बनाने का मन नहीं करा। उसके बाद थोड़ा माहौल ख़राब सा हो गया, मतलब उसके बाद इमोशन वाली फीलिंग हो गई। देखना जी, ठीक है ना। लंबा भी हो गया, चौड़ा, क्योंकि सदस्य ज़्यादा हो, मैंने वो छोटा करा तो ऐसे भिज गए सब, उससे फायदा नहीं होगा। ऐसे ही रख लेना। कौन लेके आया इनको? ये किसके हैं? ये किसके हैं? ये क्या है? कौन लेके आया इनको? कौन है? अरे हम